Hi, good morning, my dear student. Today we are going to read your chapter 3, An Empire Across 3 Continents. My dear students, in your previous class, class 11th history, I have discussed about some important points of this chapter, and I have also discussed किस तरीके से मेसोपोटामियन क्षेत्र पे एक नई सभ्यता का विकास, एक नई संस्कृति और नए नए नगरों का निर्माण हुआ, जो 2000 साल बाद मेसोपोटामिया के सभ्यता के बाद उन क्षेत्रों को एक नए स्वरूप में बदलने का काम किया। We have also read about that the various type of culture flourished particular that regions after 2000 BC, like Greek, Persian, Turkish, Mongols and such type of others, Islamic. At last we have seen that the Islam controlled the whole area, and I have also discussed about that the geographical condition of this area was very vast. It was widespread in 3 continents, Asia, Africa and Europe. The Roman Empire, we have little bit information about Roman Empire. We have discussed some important story in your previous chapter, Unmarker and his friend who was great warrior. We have also read about that the powerful king. In my previous video, I have also taught you about the source of history, which gives us information to know about that the Roman Empire. How can we know about that Roman history? We have archaeological remains, archaeological findings, remains material, textual evidence, inscriptions, rock edicts, sculptures, buildings, which was collected in excavation by the archaeologist. Behalf of that, we can clearly examine the Roman history. We can understand the culture, we can understand their writing style, their political system, social system and economical development also. My dear student, I have discussed all these things in my previous video. That was the first part. Today, in the second part of chapter 3, I will discuss about Roman Empire. It was very vast, no doubt. It stretches a territory that including most of Europe, as well as we know today, and a large part of the Fertile Crescent and North Africa. In this chapter, we shall look at the way this empire organized the political forces that saved its destiny and these social groups into which people were divided. You will see, that the empire embraced a wealth of local culture and languages, that women had a stronger legal position than they do in many countries today, but also that much of the economy was run on slave labor, that denying freedom to substantial number of person from the 5th century, and the empire fell apart in the west but reminded in fact the exceptional prosperous in its
एक्सटर्नल है। द कैलिफेट्स विच यू विल रीड अबाउट द नेक्स्ट चैप्टर बिल्ट ऑन दिस प्रॉस्पेरिटी एंड द इनहेरिटेड इट्स अर्बन एंड रिलीजियस ट्रेडिशन। वी हैव ऑल डिस्कस अबाउट दैट, वी हैव डिस्कस अबाउट दैट इन रोमन एम्पायर द अपर क्लास ऑफ द सोसाइटी दे फैसिलिटेट द वेरियस फैसिलिटीज एज लाइक दैट वीमेन कंडीशन इज ऑल्सो सो गुड देयर इकोनॉमी बेस्ड ऑन देयर स्लेव्स वर्क देयर आर सो मेनी स्लेव्स। वी विल रीड अबाउट द वर्किंग कंट्रोल इन दिस चैप्टर वेयर वी रीड द कंडीशन ऑफ स्लेव्स। माई डियर स्टूडेंट टूडे वी आर गोइंग टू read this point very clearly. The two powerful empire ruled over the Europe, North Africa and Middle East in the period between the birth of Christ and the early part of the 7th century, say down to the 630. The two empire were those of Roman and Iran. The Roman and Iranian were rivals and fought against each other for much of their history. Their empire lay next to each other, separated only by a narrow strip of land that ran along the river Euphrates. In this chapter, we shall be looking at the Roman Empire, but we shall also refer in the passing to Romans rival Iran. It is very interesting story which we are going to read. In this story we will start the birth of Jesus Christ, ईसा मसीह के जन्म से लेके 7th century के पूर्वार्ध तक अर्ली तक 7th century के अर्ली 630s के दशक तक की अवधि में अधिकांश यूरोप, उत्तरी अफ्रीका और मध्य पूर्व तक के विशाल क्षेत्र में दो सशक्त साम्राज्य, दो पावरफुल एम्पायर रूल कर रहे थे। टू मोस्ट पावरफुल एम्पायर रूल्ड ऑन द वेरी वास्ट लैंड विच वॉज वाइड स्प्रेड फ्रॉम रोम टू ईरान। इतने लंबे क्षेत्र में रोम से ईरान तक के क्षेत्र में दो मजबूत साम्राज्य थे, एक रोमन एम्पायर थी, दूसरा पर्सियन एम्पायर थी। दोनों इतने बड़े क्षेत्र में शासन करते थे। 630 के आसपास हमने देखा और फिर इनके बीच आपसी प्रतिद्वंदिता थी, कंपटीशन था। दे वांट कैप्चर देयर लैंड्स ईच अदर, दे वर वेरी एम्बिशियस, सो दैट्स वाई नो डाउट कंफ्लिक्ट्स एंड डिस्प्यूट्स arise in a huge amount. You have think about that, why they competed, why they fight against, why they fought against each other. No doubt because they encroached the boundary of particular areas. They encroached the Roman boundary and Roman encroached Persian boundary. That is the main problem, बिकॉज बोथ आर द पावरफुल एम्पायर। और अपने इतिहास में ये प्रद्वंदता, लड़ाई एक लंबे समय तक चली। उनके साम्राज्य एक दूसरे के बिल्कुल पास थे, उन्हें भूमि की एक पतली पट्टी, एक नैरो स्ट्रिप्स ने अलग किया था। एक पतली पट्टी ने उनको रोमन एम्पायर को और पर्सियन एम्पायर को अलग किया था। ये पतली पट्टी जो भूमि की सकरी पट्टी थी, इसके किनारे यूफ्रेटस रिवर बहती थी। यूफ्रेटस को हमने पढ़ा था मेसोपोटामिया में, टिग्रिस एंड यूफ्रेटस रिवर। ये यूफ्रेटस इनको इस पट्टी के एक किनारे बहती थी। यही इनको अलग करती थी, इस पतली पट्टी को। एक रिवर, नदी इन दोनों साम्राज्यों के बीच की सीमा बनाती थी, पर्सियन एम्पायर और रोमन एम्पायर के बीच की। इस
चैप्टर में हम रोमन साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे। वी विल रीड इन दिस चैप्टर अबाउट रोमन एम्पायर, बट वी विल ऑल्सो डिस्कस इन पासिंग टू रोमन राइवल्स ईरान, रोमन विद्रोहियों के बारे में, रोमन घटनाओं के बारे में। हम ईरानियों की घटनाओं को उसको साथ करके देखें, ईरान में जो समस्याएं हो रही थी जिससे रोम प्रभावित हो रहा था, इन चीज़ों को भी हम ध्यान देंगे। इफ यू लुक एट द मैप यू विल सी दैट कॉन्टिनेंट ऑफ यूरोप एंड अफ्रीका आर सेपरेटेड बाई अ सी दैट स्ट्रेच्स ऑल द वे फ्रॉम स्पेन इन द वेस्ट टू सीरिया इन द ईस्ट। दिस सी इज कॉल्ड द मेडिटेरियन एंड इट वॉज द हार्ट ऑफ रोमन एम्पायर। रोम डोमिनेटेड द मेडिटेरियन एंड ऑल द रीजन्स अराउंड दैट सी इन बोथ डायरेक्शन, नॉर्थ एज वेल एज साउथ। टू नॉर्थ द बाउंड्रीज ऑफ द एम्पायर वर फॉर्म्ड बाई टू ग्रेट रिवर्स, द राइन एंड डैन्यूब। टू द साउथ बाई द ह्यूज एक्सपेंस ऑफ डिजर्ट कॉल्ड द सहारा। दिस वास्ट स्ट्रेच ऑफ टेरिटरी वॉज द रोमन एम्पायर। ईरान कंट्रोल्ड द होल एरिया साउथ ऑफ द कैस्पियन सी डाउन टू ईस्टर्न अरेबियन एंड समटाइम्स लार्ज पार्ट ऑफ अफगानिस्तान एज वेल एज। दीज टू सुपर पावर हैड डिवाइडेड अप मोस्ट ऑफ द वर्ल्ड दैट द चाइनीज कॉल्ड टा चा इन द ग्रेट चाइना रफली द वेस्ट। हियर वी हैव क्लियर इंफॉर्मेशन अबाउट द बाउंड्री ऑफ द रोमन एम्पायर एंड अबाउट द बाउंड्री ऑफ द पर्सियन एम्पायर, ईरानियन एम्पायर। हमने देखा कि दोनों साम्राज्य कहाँ से कहाँ तक फैले थे। इफ यू विल सी माइनटली ऑब्जर्व अबाउट दिस मैप आई एम सेइंग अबाउट दिस मैप विच इज गिवन योर बुक, यू कैन अंडरस्टैंड अबाउट द बाउंड्री ऑफ द रोमन एम्पायर, अबाउट द बाउंड्री ऑफ द ईरानियन एम्पायर। बोथ If you see, the Mediterranean region is clearly mentioned on the map. It is divided into two parts, the whole length, and Europe and Africa. आप दोनों को देख सकते हैं, दोनों को तोड़ के, दोनों को जोड़ा गया। मेडिटेरियन बीच में पड़ता है और मेडिटेरियन रीजन रोमन एम्पायर का हार्ट लैंड था, हृदय स्थल था। इस दोनों महाद्वीपों को, अफ्रीका और यूरोप को, बोथ कॉन्टिनेंट्स को, यूरोप एंड अफ्रीका को, मेडिटेरियन रीजन अलग करता था जो पश्चिम में स्पेन से लेके पूर्व में सीरिया तक फैला हुआ था। इफ यू सी द प्लेस स्पेन, वेयर इज स्पेन, मैं आपको थोड़ा बड़ा करके दिखाता हूँ, वेयर इज स्पेन, कह रहा है स्पेन से लेके सीरिया तक। स्पेनिया हियर इज द वेस्टर्न पोर्सन, HISPANIA है स्पेनिया, एंड नेक्स्ट सीरिया, कह रहे सीरिया तक फैले हुए थे, इनको और थोड़ा आगे ले चले तो कह रहे सीरिया तक के प्रदेशों तक फैले हुए थे। कह रहा है पश्चिम में स्पेन से लेकर पूर्व में सीरिया तक सीरियन एम्पायर। If you will see, Syria is located in the map, which is located in the eastern part of the empire. Syria तक के राज्यों में इनके साम्राज्य फैला हुआ था। आप, we will read also about in this chapter. तो ये boundary थी। कह रहा है कि यदि map को आप ध्यान से देखें तो आपको अफ्रीका महाद्वीप और यूरोप महाद्वीप के बीच एक भूमध्य सागर, मेडिटेरियन रीजन्स, मेडिटेरियन सी दिखाई देगा।
एक समुद्र एक दूसरे को अलग कर रहा है, जो पश्चिम में स्पेन से लेकर पूर्व में सीरिया तक फैला हुआ है। इस समुद्र को भूमध्य सागर कहा गया। उन दिनों रोमन साम्राज्य का यह हृदय स्थल माना जाता था। रोम का मेडिटेरियन सी और नॉर्थ टू साउथ दोनों दिशाओं में सागर के आसपास के सभी क्षेत्रों पर प्रभुत्व था। रोमन एम्पायर भूमध्य सागर के दोनों तरफ उत्तर और दक्षिण उसके लगे क्षेत्रों में अधिकार रोमन एम्पायर का था। अफ्रीका के जो तटवर्ती क्षेत्र थे, समुद्र के किनारे वाले क्षेत्र थे, और यूरोप के दक्षिण में जो तटवर्ती यूरोप तो खैर उनका पूरा इलाका था, पूरा एरिया वहाँ था, ये रोमन एम्पायर के पार्ट थे। उत्तर और में साम्राज्य की सीमा का निर्धारण दो महान नदियाँ, नॉर्थ में दो बड़ी नदियों के बारे में बात कर रहा है, कह रहा है एक राइन रिवर थी और एक डेन्यूब इनकी सीमा बनाती थी। उत्तर में और दक्षिण में सहारा नामक एक विशाल रेगिस्तान मरुस्थल इनकी सीमा को निर्धारित करती थी। इस प्रकार इस अत्यंत बड़े क्षेत्र, विशाल क्षेत्र, विस्तृत क्षेत्र में रोम साम्राज्य फैला हुआ था। दूसरी ओर कैस्पियन सागर से लेके दक्षिण में पूर्वी अरब तक का समूचा इलाका और कभी कभी अफगानिस्तान तक के क्षेत्र अरब साम्राज्य के हिस्से में थे। ये एक विचित्र बात थी, ये अपने में ये अनोखी बात थी, इतने बड़े क्षेत्र में ये साम्राज्य फैले हुए थे, ईरान के पूरे नियंत्रण में थे, और इन दो महान शक्तियों को, इन दो महान पावरफुल एम्पायर को दुनिया के अधिकांश भाग को दो महान शक्तियों ने आपस में बांट के रखा था, जिसे चीनी लोग ता चीन या बृहत्तर चीन कहा करते थे। कह रहा इतना बड़ा इलाका, मैप को अगर आप ध्यान से देखें, इफ यू सी इफ यू माइनोरिटी अबाउट इफ यू विल माइनोरिटली अबाउट ऑब्जर्व अबाउट दिस मैप देन यू कैन थिंक दैट देयर बाउंड्री दैट देयर ज्योग्राफिकल डेमोग्राफी वॉज वेरी वास्ट। It was stretched from Europe to Sahara Desert and from Spain to Syria and sometimes the Persian Empire, Iranian Empire stretches from the Afghanistan. Afghanistan is neighbor country of India. वहाँ तक इलाकों में बड़े साम्राज्य फैले हुए थे और चाइनीज लोग इसको इसीलिए शायद ताचीन के नाम से कहते थे, वृहद प्रदेश के नाम से कहते थे, एक बड़ा क्षेत्र के नाम से कहते थे। It means चाइनीज एक्सप्लेन दिस एरिया है जो ताचीन वाज वाइड स्ट्रेचेस ऑन अफ्रीकी कॉन्टिनेंट्स एंड यूरोपियन कॉन्टिनेंट एंड एज वेल एज अफ्रीकन कॉन्टिनेंट आल्सो। सो दैट्स व्हाई देयर चैप्टर नेम इज एन एम्पायर अक्रॉस थ्री कॉन्टिनेंट्स। दिस इज द ज्योग्राफिकल एरिया व्हाट वी हैव डिस्कस हियर। इनके साम्राज्य काफ़ी बड़े थे, इतने बड़े साम्राज्य में फैला हुआ था। तो इसके आधार पे हमने समझा कि किस तरीके से ये पूरा साम्राज्य काफ़ी बड़े प्रभाव फैला हुआ। अब हम देखेंगे नेक्स्ट टॉपिक द अर्ली एम्पायर। अर्ली एम्पायर नाम से ही क्लियर है, अर्ली एम्पायर की बात कर रहा है कि शुरुआत के चरण में, शुरुआती समय में अर्ली एम्पायर की कंडीशन क्या थी, कैसे थी। अगर बात करें अर्ली एम्पायर की, रोमन एम्पायर की, तो हमें रोमन साम्राज्य मोटे मोटे रूप में यदि हम देखें तो दो चरणों में उसको बांट के स्टडी कर सकते हैं। इट इज बेनिफिशियल फॉर द अस, इट इज बेनिफिशियल फॉर द स्टूडेंट्स इफ यू डिवाइडेड द होल हिस्ट्री ऑफ रोम इन टू पार्ट्स, फर्स्ट अर्ली एंड सेकेंड लेट, अर्ली रोमन एम्पायर एंड लेट रोमन एम्पायर। इफ वी डिवाइडेड इन टू टू पार्ट्स वी कैन ईजली अंडरस्टैंड अबाउट द हिस्ट्री ऑफ रोमन एम्पायर। सो डियर स्टूडेंट्स, आपको रोमन साम्राज्य को दो चरण में बांट के पढ़ना है। अब इन दो चरणों के बीच
सबसे महत्वपूर्ण माइलस्टोन बिंदु है, हम कहाँ से कहाँ तक पहुँचे। तो कह रहा थर्ड सेंचुरी का जो टाइम पीरियड है, जो उन्हें दो ऐतिहासिक भागों में विभाजित करता है, दो पार्ट में बांट देता है, दूसरे शब्दों में कहें तो तीसरी शताब्दी के मुख्य भाग तक की संपूर्ण अवधि, टोटल टाइमिंग, थर्ड सेंचुरी बीसी तक की टोटल टाइमिंग तक हम अर्ली रोमन एम्पायर का पार्ट में पढ़ेंगे, और फिर थर्ड सेंचुरी के बाद की जो स्थिति बदल रही है वो हम लेट रोमन एम्पायर की हिस्ट्री में देखेंगे। इस तरीके से हमने दो पार्ट में बांट के इसको समझने का प्रयास करेंगे पूरे चैप्टर को। द रोमन एम्पायर कैन द ब्रॉडली बी डिवाइडेड इनटू टू फेज, अर्ली एंड लेट, व्हाट आई डिस्कस, डिवाइडेड बाय द थर्ड सेंचुरी एज ए सॉर्ट ऑफ हिस्टोरिकल वाटरशेड बिटवीन देम। इन अदर वर्ड द होल पीरियड डाउन टू द मैप पार्ट ऑफ द थर्ड सेंचुरी कैन बी कॉल्ड द अर्ली एम्पायर एंड द पीरियड आफ्टर दैट लेट एम्पायर। हमने आपको बताया कि थर्ड सेंचुरी की जो बीच थर्ड सेंचुरी तक के समय को अर्ली में पढ़ेंगे, अर्ली एम्पायर के रूप में जानते हैं, और थर्ड सेंचुरी के बाद की स्थिति को हम लेट एम्पायर के रूप में जानते हैं। तो यहाँ से हम रोमन एम्पायर को दो पार्ट में बांट के हम रोमन एम्पायर की हिस्ट्री को पढ़ना शुरू करते हैं। ध्यान से देखिए, कहता है अ मेजर डिफरेंसेस बिटवीन द टू सुपर पावर एंड देयर रिस्पेक्टिव एम्पायर्स वाज दैट द रोमन एम्पायर वाज द कल्चरली मच मोर डाइवर्स देन दैट ऑफ ईरान। द पार्थियंस and the later the Sasanians, the dynasties that ruled Iran in this period ruled over the population that was the largely Iranian. The Roman Empire by control was a mosaic of territories and culture that were chiefly bound together by a common system of the government. Many languages were spoken in the empire, but for the purpose of administration, Latin and Greek were the most widely used. Indeed, the only language the upper classes of the East spoke and wrote in Greek, those of the West in Latin, and the boundary between these broad language areas ran somewhere across the middle of the Mediterranean. Between the African province of the Tripolitaniate, which was the Latin speaking, and the Cyrenaica, Greek speaking, all those who lived in the empire were subject of single ruler, the emperor, regardless of where they lived and what language they spoke. In this paragraph, we are going to read about that language which was spoken particular that region. In this region, there were the various languages, but Greek and Latin was prominent. The eastern portion, they read and write in the Greek, and the western portion, they read and write in Greek. And the eastern portion and other areas, they widely speak the Latin. भाषा कौन सी होगी, कौन सी देखी जाएगी, पढ़ी जाएगी, चीज़ों पर राजा अपना नियंत्रण करता था, राजा इन चीज़ों पर ध्यान देता था। कहते दो महाशक्तियों के बीच, दो पावरफुल एम्पायर के बीच साम्राज्य में एक बड़ा अंतर यह था कि रोमन साम्राज्य कल्चरली ईरान की तुलना में अधिक समृद्ध था, विविधतापूर्ण था। रोमन एम्पायर में सांस्कृतिक विविधता ज़्यादा थी ईरान की तुलना में। इस टाइम के दौरान पार्थियाई तथा बाद में सासानी राजवंशों ने ईरान पर शासन किया,
और जिन लोगों पर शासन हुआ उनमें अधिकतर ईरानी थे, मतलब राजा कोई और जिनके ऊपर शासन कर रहा है वो किसी और कल्चर के। पार्थियन और ससैनियन किंग थे और शासन हो रहा था ईरानियन के ऊपर, इसीलिए कह रहा है कि इनकी तुलना में रोमन एम्पायर ज़्यादा समृद्ध थी, प्रॉस्परस थी कल्चरली। कह रहा है इसके विपरीत रोमन साम्राज्य ऐसे क्षेत्रों तथा संस्कृतियों में एक मिला जुला रूप था, एक एकांगी रूप में था, मुख्यतः सरकार की एक साझी प्रणाली द्वारा एक दूसरे के साथ जुड़े हुए थे। साम्राज्य में अनेक भाषाएं बोली जाती थी, लेकिन प्रशासन के प्रयोजन के लिए, प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन के लिए दो भाषाओं का इस्तेमाल होता था, लैटिन और यूनानी। पूर्वी भाग में, ईस्टर्न पोर्शन में अपर क्लास के लोग ग्रीक लैंग्वेज में बात करते थे, जबकि वेस्टर्न पार्ट में लोग लैटिन भाषा बोलते थे और लिखते थे। पूर्वी भाग में जो अपर क्लास के लोग थे, यूनानी में लिखने का काम और बोलने का काम करते थे, और पश्चिमी में ठीक वैसे ही लैटिन में लोग लिखने और बोलने का काम करते थे। इस तरीके से भाषाओं के जो स्वरूप को हम पूरे साम्राज्य में देख रहे हैं, अलग अलग महत्ता दी जा रही है। इन दोनों भाषाओं के बीच की सीमा रेखा भूमध्य सागर को क्रॉस करती हुई अफ्रीका के प्रांत त्रिपोलोतानिया, जो लोग लैटिन भाषा के थे उनको त्रिपोलोतानिया कहा गया, और जो लोग यूनानी भाषा बोलते थे उसको सायरिनाइका बोला गया। जो सायरिनाइका और त्रिपोलिया के बीच के मध्य भाग में जो लोग दूसरी भाषा में बात करते थे रहते थे, ये लोग साम्राज्य में रहते थे सभी। वे जो एक साम्राज्य के अंदर थे वे सब एक मात्र शासक यानी सम्राट की प्रजा थे। इट मीन्स ऑल द पीपल्स हु यूजेस द वेरियस लैंग्वेजेस दे वर कंट्रोल्ड बाय वन मोनार्कियल सिस्टम, वन किंग रूल्ड ऑन देम, हु स्पीक ग्रीक, हु स्पीक लैटिन, हु स्पीक अदर लैंग्वेजेस, दे वर ऑल कंट्रोल्ड बाय वन किंग, एक राजा के रूप में। इस पूरा साम्राज्य एक एम्पायर के रूप में आता था, या कह सके तो सभी लोग जो वहाँ पे थे वो सब उस एक सम्राट की ही प्रजा थे, चाहे वे कहीं भी रहते थे और किसी भी भाषा में बात करते थे। तो इस तरीके से हमने इन चीज़ों को देखा कि किस तरीके से लैंग्वेज के आधार पे हमने ईरान को दो पार्ट में बांटा। पहले हमने ईरान के ईरानियन एम्पायर को अर्ली और लेट एम्पायर में बांट के पढ़ने का प्रयास किया। फिर हमने देखा कि अर्ली एम्पायर में दो तरीके की आर्ट थे। अगर छः एरिया को देखा जाए तो इस एरिया में कई सारी भाषाएं बोली जाती थी, कई सारे संस्कृति के लोग थे, लेकिन वहाँ पे पूर्वी भाग में ग्रीक लैंग्वेज में बात की जाती थी, बोली जाती थी, और जिन्हें सायरानेका बोलते थे, ऐसे लोगों को जो ग्रीक भाषा में बात बोलते थे और लिखते थे उन्हें सायरानेका बोलते थे। और जबकि पश्चिम भाग सॉरी जो और जो दूसरे प्रांत में थे वो लैटिन भाषा में बोलते थे, जिन्हें एक दूसरा शब्द डिफिकल्ट वर्ड है त्रिपोतकोली, देखिए त्रिपोलितानिया उनको त्रिपोलितानिया बोलते थे। कह रहा है राज्य में कहीं भी रहे, किसी भी प्रांत पर रहे, सब एक ही राजा के द्वारा नियंत्रित किए जाते थे, उनका शासक एक ही होता था। और इस तरीके से रोमन एम्पायर के इस पार्ट को हम नेक्स्ट वीडियो में हम इन चीज़ को फिर यहीं कंटिन्यू करेंगे, राजा के शासन से और पहला शासक कौन हुआ, इन चीज़ों से। आज के लिए इतना ही। ओके, गुड बाय एंड टेक केयर डियर स्टूडेंट्स। वन मोर थिंग्स, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू यू दैट यू हैव टू प्रिपेयर नोट्स अकॉर्डिंग टू सिलेबस डे बाय डे। आप वीडियो देखें और वीडियो के आधार पर नोट्स बनाएं, छोटे छोटे क्वेश्चन को तोड़ें, वन पॉइंट्स के क्वेश्चन सेट करेंगे तो बन जाएंगे। व्हाट इज सायरिनाइका, व्हाट इज त्रिपोतकोली, व्हाट डू यू मीन बाय अर्ली स्टेज, यूफ्रेटस एंड टिग्रिस, द ज्योग्राफिकल कंडीशन ऑफ होम,
all that, you can categorize the various question and write down their answer. Okay, goodbye and take care.